Hello students, welcome to our computer classes. Myself Hemlata Miss and I will be taking your computer subject. Okay, this is our first video of computer. Here, this is your computer book for standard 3rd. Okay. In today's lecture, we are going to study computers from this book only. Okay, let's start. Chapter number 1, Introduction to Computer. Introduction to Computer. Okay, students, now you are all aware about this computer and you are also using this computer for watching movies, playing video games, listening songs. Okay, ये computer, this, so computer क्या है? तो computer is an electronic machine. What is computer? Computer is an electronic machine. Okay, it consists of 4 main parts. It consists of 4 main parts. कितने parts होते हैं computer में? 4 main parts. Let's study which are those. Number 1, the screen is called monitor. M-O-N-I-T-O-R, monitor. The screen is called monitor. Number 2, this is called keyboard. K-E-Y-B-O-A-R-D, keyboard. The small thing is called mouse. M-O-U-S-E, mouse. And this is called CPU. Okay. What is computer, students? Computer is an electronic machine. What is computer? Repeat. You all have to repeat. Computer is an electronic machine. It consists of 4 parts. Number 1 is monitor. Number 2, keyboard. Number 3, mouse. And number 4 is CPU. Let's study these 4 parts in detail. Okay? Chalo, monitor means what? The monitor displays result. Monitor display मतलब हमें दिखता है. क्या दिखता है ये screen पे? हम लोग कुछ भी उसमें data कुछ find करने के लिए हम लोग लिखें, कुछ भी हम लोग type करें, तो screen पे क्या दिखेगा? उसका result. हमें जो चाहिए होगा वो इधर दिखेगा. कहाँ दिखेगा? Monitor. तो monitor displays results. जो हमने उसमें find किए थे वो answers देता है. Keyboard. तो हम computer में कुछ type के करेंगे. Question किसे पूछेंगे? तो type करके. तो type करने के लिए, text type करने के लिए हमें क्या use करना पड़ता है? Keyboard. Keyboard types. T-Y-P-E-S. Types text. T-E-X-T. T-E-X-T. Text. कीबोर्ड में हम कोई भी टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं. ओके, देन थर्ड नंबर इज माउस. M-O-U-S-E, माउस. माउस सिलेक्ट्स, सिलेक्ट्स, S-E-L-E-C-T-S, सिलेक्ट्स आइटम्स फ्रॉम कंप्यूटर मेनू. जैसे मैंने कोई भी इधर कंप्यूटर में एक अपने नाम का फोल्डर बनाया है इधर, जिसमें मेरे पीडीएफ पड़ी है, होमवर्क की पीडीएफ, तो मैं माउस को लेके, माउस को ऐसे टच करके उधर लेके जाऊंगी और उसको सिलेक्ट करूंगी ओपन करने के लिए. ओके, तो माउस का क्या यूज है? माउस सिलेक्ट्स आइटम्स. कोई भी आइटम हो उस पर ब्लू कलर का बॉक्स आ जाता है, उसको बोलते हैं सिलेक्ट करना. तो माउस सिलेक्ट्स आइटम फ्रॉम कंप्यूटर मेनू. ओके, नाउ सीपीयू. तो सीपीयू
परफॉर्म्स, हम जो भी कोई क्वेश्चन पूछते हैं मॉनिटर को कि मैंने टाइप किया 2 + 2 = तो वो टाइप कीबोर्ड से करूंगी, डिस्प्ले का दिखेगा कहाँ, मॉनिटर पे, ओके तो वो प्रोसेस उसको समझ में कैसे आएगा कि मैंने प्लस का ऑर्डर दिया है, तो वो सारा काम कौन पर करता है, सीपीयू विल डू ऑल द थिंग्स रिक्वायर्ड, ओके सो सीपीयू परफॉर्म्स, PERFORMS परफॉर्म्स ऑल टाइप्स ऑफ CAL, CULA, TIONS, शंस, calculations. CPU क्या करता है, ऑल क्या परफॉर्म करता है, ऑल टाइप्स ऑफ कैलक्यूलेशन, आपको प्लस करवाना है, मल्टीप्लाई, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन, ओके तो ये सब कौन काम करता है, CPU, ओके Now next. Now we have studied 4 main parts of computer. Okay, now here are some other devices. OTHER, other devices of computer. तो computer में हम लोग और कौन से devices use कर सकते हैं? Let's see. Modern means new. Modern computers are not limited to only 4 devices. Modern मतलब जो upcoming computers, जो आपके computers है उसमें ये 4 device ही नहीं, but हम उसकी limit 4 device तक नहीं होती, हम लोग उसमें और भी ज़्यादा devices attach कर सकते हैं जो हम use करेंगे, okay? Many other devices can be connected with them. We connect more than 4 devices with the modern computers. Now it is available. Okay, so following are the devices that are commonly connected to computers. Suppose aap sab computer use karte, okay, for studies or for games or listening the songs. The songs sunne ke liye we have to attach the speakers. So it is another device, okay, for playing the games also we have to attach some other devices, okay na? So let's see one by one which are those devices. Here other devices are, number one is printer, PRINTER, printer. This is the photo of the printer machine. This is the printer. A printer prints the data on the paper. Now, what is the use of printer? तो printer हमें इसलिए चाहिए होता है, the data is displayed on the monitor screen. ये monitor है, यहाँ पे जो data है, वो मुझे अभी paper में चाहिए. Okay, on paper I need the data to carry to my home. Okay? अभी आपको हम लोग PDF भेजते हैं स्कूल की पेपर्स, क्वेश्चन पेपर्स, तो आपके पापा या मम्मी जाके प्रिंट निकलवा के आते हैं ना पेपर में, क्योंकि आपको उसमें लिखना होता है, तो उसके लिए वी नीड अ प्रिंटर जो प्रिंट निकाले ऑन पेपर, ओके. फॉर एग्जाम्पल रेलवे रिजर्वेशन टिकेट्स दैट यू गेट ऑन रेलवे स्टेशन आर प्रिंटेड यूजिंग द प्रिंटर. यहाँ पे रेलवे का एग्जाम्पल दिया है कि हम लोग टिकेट्स ऑनलाइन बुक करवा देते हैं, बट रेलवे स्टेशन तो हमें ऑनलाइन थोड़ी कोई फोन में चेक करेगा, ऑन पेपर हमें वो प्रिंट दिखानी होगी ना टिकेट्स, ओके तो टिकेट्स कैसे निकलती हैं पेपर पे, तो यूजिंग प्रिंटर, ओके. मैंने भी आपको एग्जाम्पल दिया आपके क्वेश्चन पेपर हम लोग भेजते हैं व्हाट्सएप पे, भेजे है ना, देन फिर आपके पापा और मम्मा क्या करते हैं, उस क्वेश्चन पेपर की प्रिंट निकाल देते हैं ताकि आप अच्छे से उसमें लिख पाओ, ओके तो दैट इज डन यूजिंग द प्रिंटर, ओके. नेक्स्ट, अवर नेक्स्ट इज हार्ड डिस्क. हार्ड डिस्क स्टोर्स लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन इट. हार्ड डिस्क स्टोर्स लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन इट. हमारे
हम एज ए ह्यूमन बीइंग हैं तो हमारे पास ब्रेन है, जो हम लोग लर्न करते हैं, देखते हैं, वो सब हमारे ब्रेन में स्टोर रहता है बाय द ग्रेस ऑफ द गॉड। गॉड ने हमको सबको खुद का दिया है ब्रेन, जहाँ पे स्टोर रहता है। बट कंप्यूटर किसने बनाया है? हम ह्यूमन बीइंग्स ने कंप्यूटर बनाया, तो उसमें हम लोगों ने ब्रेन नहीं है जो वो सब याद रखे, इसके लिए उसके लिए हम लोग को यूज़ करना पड़ता है कंप्यूटर के लिए हार्ड डिस्क, जो भी हम कोई भी फाइल, फोटो, सॉन्ग्स जो भी हम कंप्यूटर में डालते हैं वो एज इट इज़ रहते हैं। आज मैंने डाल दिया है उसमें, फिर 1 month के बाद मैं वो ओपन करूँ तो मुझे मिलेगा ना, इट इज़ बिकॉज ऑफ हार्ड डिस्क, क्योंकि वो सारा डेटा कहाँ पर रहता है? स्टोर हार्ड डिस्क में। तो हार्ड डिस्क स्टोर्स लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन इट, इट रिमेन्स फिक्स्ड विद इन द CPU बॉक्स। CPU का बॉक्स होता है ना ये, इधर ये CPU के बॉक्स में इधर हम लोग पीछे क्या डालते हैं, हार्ड डिस्क फिट कर देते हैं उसमें, ताकि जो भी हम कंप्यूटर में डेटा सेव करें वो हमारा कहाँ होता है, ये हार्ड डिस्क में। और हार्ड डिस्क हम निकाल नहीं सकते, वो कहाँ होती है? CPU के बॉक्स होता है ना बड़ा, जो भी मैंने दिखाया उसमें फिक्स, सो इट कैन नॉट बी सीन फ्रॉम आउटसाइड, अंदर फिक्स होती है इसीलिए हम उसे देख नहीं पाते हैं। एग्जाम्पल, तो हम लोग हार्ड डिस्क में क्या क्या स्टोर कर सकते हैं? जैसे कबर्ड में हम लोग हमारे क्लोथ स्टोर करते हैं ना, वैसे कंप्यूटर में जो भी हम लोग डेटा डालें वो कहाँ स्टोर होता है? तो हार्ड डिस्क में, लाइक फोटोज, मूवीज, स्ट्रॉन्ग सॉन्ग्स, पिक्चर्स, प्रोग्राम्स एक्सेट्रा आर स्टोर्ड ऑन हार्ड डिस्क। चलो अभी हम लोगों ने ये सब डेटा यहाँ पे हार्ड डिस्क में स्टोर कर दिया। अभी हम लोग इतने सालों से एक ही कंप्यूटर यूज करते हैं, उसमें हमने बहुत ज्यादा 1000 से अब फोटोज हैं, बहुत सारी मूवीज हैं, सॉन्ग्स हैं, तो अभी क्या, वो हार्ड डिस्क तो हमारी फुल हो गई। अभी कंप्यूटर हमको मैसेज दे रहा है कि हार्ड डिस्क तो फुल हो गई, अभी दूसरी मुझे मूवी सॉन्ग्स या फोटोज डालने हो तो मैं क्या करूँगी? तो उसके लिए हमें चाहिए एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। एक्सटर्नल हार्ड डिस्क मीन्स एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क दूसरी चाहिए, जो कंप्यूटर में एक तो ऑलरेडी फिक्स है बट ये एक्स्ट्रा है, क्योंकि वहां पे अभी स्पेस नहीं है दूसरा डेटा स्टोर करने के लिए। ओके, सो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क ऑल्सो स्टोर्स अ लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा इन इट। बट क्या हार्ड डिस्क ये वाली थी ना, हार्ड डिस्क जो डेटा स्टोर करती थी, वो क्या थी? इट रिमेन फिक्स्ड विद इन द CPU बॉक्स। CPU के बॉक्स में उसको फिट कर देते थे हम लोग पहले से ही आती थी। ओके, बट ये भर गई, इसीलिए हम लोगों ने एक्स्ट्रा ली हार्ड डिस्क, दूसरी ली नहीं वाली, पहले वाली तो वहां पे है। ओके, सो ये जो न्यू हार्ड डिस्क है इट इज नॉट फिक्स्ड इनसाइड द कंप्यूटर, वो कंप्यूटर के अंदर हम लोग फिक्स नहीं कर सकते, इट इज कनेक्टेड टू द कंप्यूटर एक्सटर्नली, वो हमें CPU के साथ कनेक्ट करनी पड़ती है बाहर से। ओके, जैसे ये पिन है ना, हम लोगों को CPU में डालना पड़ता है, तो ये एक्सटर्नल हार्ड डिस्क हम लोग उसमें यूज कर सकते हैं, बट CPU के बॉक्स में फिक्स्ड नहीं होती है। कौन सी CPU के बॉक्स में फिक्स नहीं होती है? एक्सटर्नल हार्ड डिस्क। ओके, फॉर एग्जाम्पल, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क कैन बी इजिली रिमूव फ्रॉम वन कंप्यूटर एंड कनेक्टेड टू द अदर। एक्सटर्नल हार्ड डिस्क हम लोग कहीं पे भी लेके जा सकते हैं, आज मेरे घर पे CPU पड़ा है, उसमें मुझे यूज करनी है तो मैं एक्सटर्नल हार्ड डिस्क यूज कर सकती हूँ, देन मैं कहीं और दूसरे PC पड़ा है उसमें मुझे नीड है तो मैं वहाँ पे भी इजीली कैरी करके ये लेके जा सकती हूँ और वहाँ पे भी मैं यूज कर सकती हूँ कंपेयर टू नॉर्मल हार्ड डिस्क। क्यों? Why? Because नॉर्मल हार्ड डिस्क इज फिक्स्ड इनसाइड द CPU बॉक्स, while एक्सटर्नल हार्ड डिस्क इज नॉट फिक्स्ड इन द CPU बॉक्स। ओके, नाउ नेक्स्ट इज पेन ड्राइव। What is pen drive?
Pen drive is also used to store small amount of data in it. ये है pen drive. Okay, pen drive is used to store small amount of data in it. It is externally connected to the computer. Externally connect करते हैं हम computer, जैसे ये हार्ड एक्सटर्नल हार्ड डिस्क कनेक्ट होती है, वैसे ये पेन ड्राइव भी कनेक्ट होती है कंप्यूटर से. सपोज मेरे कंप्यूटर में 3 मूवीज, मेरे कंप्यूटर में अभी 100 मूवीज है, बट माय फ्रेंड नीड्स 10 मूवीज और 5 मूवीज. ओके, सो मैं उसको कैसे दूँ, क्योंकि फ़ोन में तो इतना स्टोरेज नहीं होता है कि मैं उसे दूँ, और मैं थोड़ी अपना फ़ोन उसको बार बार दूंगी. ओके, so there we need a pen drive. हम लोग अपने पीसी में कंप्यूटर में पेन ड्राइव अटैच करेंगे और उसको जो मूवी चाहिए 2 या 3 या 5 मूवीज वो पेन ड्राइव में डालेंगे. फिर हम लोग then we will remove this pen drive from our PC or from our computer and then this pen drive we will give to our friend. Okay? Then he or she will store this movie in his or her computer. Okay, beta? For example, pen drive is commonly used for transferring data from one computer to another. Abhi hum logon ne kiya na, we have collected few movies from one computer and we have and to the another computer. Okay, now next. Next is DVD drive. DVD drive. DVD drive stores data on DVD. DVD drive कहाँ store करती है data? DVD में. And read it's from there. Read भी वहीं से करती है, okay? For example, movies, songs, photos can be stored on DVD. तो DVD पे हम लोग क्या store कर सकते हैं? Yes. Movies, songs and photos we can store on the DVD. Okay, our next. Next are speakers. Speakers. Speakers are used for listening to sound and music. Okay, I have computer and I want to play the songs or I want to see the movies. Okay, on the computer. So for that I will need a speaker to listen that. Yes, so we can also connect speakers to our with our computers. Okay, now for example, song, music, speech etc. can be heard on computer by connecting speakers to it. Okay, now next, microphone. MICRO, micro, PHONE, phone, microphone. Microphone provides audio input to the computer. Audio input. Input अभी new word है. Input means हम लोग computer को कुछ दे रहे हैं, जैसे songs and play, songs, movies, ये सब हम लोग computer में play करते हैं, तो आवाज हमें बाहर सुनाई देती है. Okay? We listen that. So it's output. बट इनपुट मीन्स वी आर गिविंग, हम लोग कंप्यूटर को दे रहे हैं ऑडियो, आवाज, ओनली वॉइस. ओके, सो वी यूज माइक्रोफोन. फॉर एग्जाम्पल, माइक्रोफोन कैन बी यूज फॉर रिकॉर्डिंग वॉइस और टॉकिंग टू अदर पीपल ऑन कंप्यूटर. लाइक मैंने कंप्यूटर में से वीडियो कॉल किया, सो वी नीड अ माइक्रोफोन. We need a microphone to speak with other person. Okay, so my voice is inputted or into the computer so that my friends listen my voice. Okay, now next. Here is web camera. Web camera. Web camera is connected to the computer for visual input. अभी visual input क्या है? ओके, फॉर एग्जाम्पल, हम नाउ वी आर कॉलिंग यू फॉर द ओरल टेस्ट. ओके, हम लोग आपको कॉल करते हैं ओरल टेस्ट के लिए. कैसे करते हैं? ओनली नॉर्मल कॉल पे हमारा क्या इनपुट होता है? सिर्फ हमारी आवाज, ऑडियो आती है. तो फोन में भी होता है ना माइक्रोफोन, जिससे आपको हमारी आवाज सुनाई देती है,
Okay, similarly now we are calling on the video call. Means video call means आप हमें देख भी सकते हो and सुन भी सकते हो. तो आप हमें सिर्फ देख सकते हो उसका लिए एक ही यूज होती है हमारे फोन एंड हमारे कंप्यूटर में क्या होना चाहिए, वेब कैमरा, जिससे आप सामने वाले जिसने आपको कॉल किया या आपने जिसको कॉल किया है उसे आप देख सको. सो फॉर सीइंग वन ऑन कॉल वन पर्सन टू अनदर वी यूज वेब कैमरा एंड फॉर लिसनिंग द ऑडियो इनपुट into the computer to another we use microphone. Okay, for example video web camera is only used for doing video conferencing. हम लोग video call करते हैं तो we need a web camera जो हमारे mobile phone में available होता है. Okay, now next, ये अगर computer में connect करना हो तो we need this. Okay, now next. Okay, it's a scanner. चलो अभी है ना, हमने just अभी हमने पढ़ा printer. तो हमारे computer में कुछ पड़ा है file जो हमें paper में चाहिए, जैसे हम आपको भेजते हैं. Okay, तो we need a printer. But now why we need scanner? A scanner scans the document and store them in the computer. सपोज मेरे पास अभी मोबाइल में कोई मेरे पास डेटा नहीं है, बट मेरे पास ये बुक है. अभी ये बुक का ये पूरा पेज मुझे कंप्यूटर में चाहिए तो ओके इन प्रॉपर मैनर, तो मैं ये पूरे पेज को स्कैन करूंगी. क्या करूंगी? स्कैन करूंगी. स्कैन किस में करूंगी? ये मशीन. दिस मशीन इज कॉल्ड स्कैनर. I will put my this page over here. Okay? Then this page will be scanned and this page will be displayed on my computer, on my monitor. Okay? So we can scan many things like photos, drawings, maps, letters, etc. can be scanned by the scanner and stored in the computer. We scan such things that we need to store in our computer. Okay, now next is joystick. J-O-Y, joy, S-T-I-C-K, joystick. The joystick is used for playing games on the computer. When we need to play games on the computer, we need one more device, that is joystick. For example, joystick handle moves, ships, airplanes, cars, etc. in the game. Its buttons shoot arrow or fire the gun. Using these buttons on the joystick, we can play this games. Okay, so for game we need a device that is joystick. Okay, only in the computer. Now next, it's a barcode reader. Barcode reader. So barcode reader ye machine, this is called barcode reader. Maine to bahut dekha hai. चलो मैं आपको कुछ याद दिलाती हूँ. आपने बारकोड कहाँ देखा है? बारकोड रीडर. व्हेन वी आर गोइंग फॉर द शॉपिंग इन द मॉल, हम कहीं पे भी शॉपिंग करने जाते हैं मॉल में, तो वहां पे हमने कुछ भी हमने सामान लिया, वी हैव परचेस्ड मैनी थिंग्स. ओके, देन वी आर गोइंग फॉर बिलिंग और फॉर पेमेंट, दैट वन पर्सन इज देयर with this machine and scanning the price. They are not writing with the pen and pencil. They are scanning the price in the computer. You know, अगर आप अभी कभी भी मॉल में जाओ और बिल पेमेंट करने जाओ तो पापा के साथ आप जाना दो मिनट और वो देखना कि ये मशीन वहाँ पे है, वो सीधा ऐसे है और ऐसे मशीन लेके और वो स्कैन करेंगे उसकी प्राइस अमाउंट. ओके, तो ये होता है बारकोड रीडर. जो वो कोड होता है वो रीड कर लेता है और
कोड रीड करने के बाद वो जो आइटम हमने परचेस किए वो उसकी प्राइस डायरेक्ट हमारे कंप्यूटर में स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाती है, हमें टाइप नहीं करना पड़ता है कि ये कौन सी आइटम है। ओके, बारकोड रीडर रीड्स कोडेड इंफॉर्मेशन फ्रॉम द बारकोड्स दैट आर प्रिंटेड ऑन द प्रोडक्ट। कोई भी हम लोग प्रोडक्ट करते लेते हैं तो वहाँ पे ऐसे लाइनिंग्स में कोड होता है, तो वो कोड जब हम बारकोड रीडर से स्कैन करते हैं तब हमने जो भी प्रोडक्ट, सपोज हमने सोप लिया है या कुछ भी, तो वो पूरे डिटेल्स हमको कंप्यूटर में डिस्प्ले होगी। ओके, फॉर एग्जाम्पल कोडेड इंफॉर्मेशन कैन कंटेन प्राइस, वो इंफॉर्मेशन कौन सी इंफॉर्मेशन होती है, तो प्राइस आ जाती है, डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग कब वो प्रोडक्ट बना था एक्सेट्रा, दे कैन बी रेड एंड बिल्स कैन बी प्रिंटेड। ओके, एंड फिर मैन्युअली टाइप करने हम लोग नहीं जाते हैं, बिल वहाँ पे जो भी आपने प्रोडक्ट लिया है वो प्रोडक्ट का नेम, उसकी क्वांटिटी के कितना लिया, एक दो वो, और उसकी प्राइस भी वहाँ पे स्कैन हो जाती है यूजिंग द बार कोड रीडर। ओके स्टूडेंट्स, इन टूडेज लेक्चर वी डिड दिस एक्सटर्नल डिवाइसेस, आपको ये पूरा अच्छे से रीड करना है। ओके?